बलून को आपकी नाक के अंदर धकेल दिया जाता है और तुरंत फुलाया जाता है जब आप सांस रोकते हो। ये तब किया जाता है जब आपके साइनस की छोटी हड्डियां अपनी जगह से हिल जाती हैं। जैसे ही बैलून फूलता है ये उन हड्डियों पर प्रेशर डालता है जिससे वो क्लिक करते हुए अपनी सही जगह पर वापस आ जाती है। फिर बैलून अचानक आपके गले तक फैल जाता है। उसके बाद एक टूथपिक से इसे फोड़ दिया जाता है जिससे आप दोबारा सांस ले पाते हो। ये प्रोसेस 7 बार और रिपीट की जाती है जिससे आपकी नाक के हर कैविटी खुल जाती है। जैसे जैसे हड्डियां अपनी जगह पर लौटती हैं, आपके सिर का प्रेशर कम होता है और आपका दर्द खत्म हो जाता है।